ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਚੋਣਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਤੇਜ਼। ਬੰਗਾ ਵਿਖੇ MLA ਡਾਕਟਰ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਚੱਬੇਆਲ, ਅਬਜ਼ਰਵਰ ਬੰਗਾ ਤੇ ਚੋਣ ਇੰਚਾਰਜ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਅਨਮੋਲ ਪੈਲਸ ਬੰਗਾ ਵਿਖੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਭਰਵੀਂ ਮੀਟਿੰਗ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ 120 ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਚੋਣਾਂ 'ਤੇ ਜਿੱਤ ਦਰਜ ਕਰਾਂਗੇ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਬੰਗਾ ਦੀ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦੀਆਂ 15 ਦੀਆਂ 15 ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦਰਜ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਤਵੀਰ ਸਿੰਘ ਪੱਲੀ ਚਿੱਕੀ ਹਲਕਾ ਇੰਚਾਰਜ ਬੰਗਾ ਅਤੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਯੋਜਨਾ ਬੋਰਡ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਵਿਕਾਸ ਕੰਮਾਂ ਦਾ ਬੰਗਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕ ਜ਼ਰੂਰ ਮੁੱਲ ਮੋੜਨਗੇ। ਵਿਕਾਸ ਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਨੇਤਾਵਾਂ ਚੌਧਰੀ ਮੋਹਨ ਲਾਲ ਬੰਗਾ, ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਠੇਕੇਦਾਰ, ਡਾਕਟਰ ਬਖਸ਼ੀਸ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਡਾਕਟਰ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਕੈਂਥ, ਸੁਖੀ ਰਾਮ ਵੱਜੋਂ ਪ੍ਰਧਾਨ, ਬਲਕੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾੜਵਾਲ, ਹਰੀਪਾਲ ਮੁੱਖ ਬੁਲਾਰਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖੇ। ਮੰਚ ਸੰਚਾਲਨ ਸਚਿਨ KMC ਬੰਗਾ ਨੇ ਅਦਾ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਕਾਂਗਰਸੀ ਲੀਡਰ, ਵਰਕਰ ਅਤੇ ਸਾਥੀ ਹਾਜ਼ਰ ਸਨ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਰਹਿਨੁਮਾ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਜੀ ਚੱਬੇਵਾਲ ਸਾਹਿਬ, ਜੋ ਕਿ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਬੰਗਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਵੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਗਾ ਆਉਣ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਮੂਹ ਸਿਟੀ ਕਾਂਗਰਸ ਬੰਗਾ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ GI ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਰਦਾਰ ਸਤਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪੱਲੀ ਚਿੱਕੀ ਸਾਹਿਬ, ਜੋ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਯੋਜਨਾ ਬੋਰਡ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਵੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਬੋਰਡ ਦੀ ਸੰਭਾਲੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬੰਗਾ ਦੇ ਹਲਕਾ ਇੰਚਾਰਜ ਵੀ ਨੇ, ਬੰਗਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਰਹੀ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ XML ਸਾਹਿਬ ਚੌਧਰੀ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਨੇ। ਇਹ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਡੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਲਾਲ ਗੋਗੀ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮੰਨੀਆਂ ਪ੍ਰਮੰਨੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਨਗਰ ਕੌਂਸਲ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨੀਆਂ ਹਨ। ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਵਿਅਕਤ ਕਰਕੇ ਹਟੇ ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਵੀਰ ਸਰਦਾਰ ਸਤਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪੱਲੀ ਚਿੱਕੀ, ਵੱਖ ਵੱਖ ਅਹੁਦਿਆਂ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਚੁੱਕੇ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵੀ ਰਹੇ, ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਹੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਪਲੈਨਿੰਗ ਬੋਰਡ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ। ਪੱਲੀ ਚਿੱਕੀ ਜੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਚੱਬੇਵਾਲ ਦੀ ਸੀਟ ਹੈ 72 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਜੇਕਰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਜਿੱਤੀ ਹੈ ਅਤੇ 45 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਚੱਬੇਵਾਲ ਦੀ ਸੀਟ ਜਿੱਤੀ ਅਤੇ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਰਿਹਾ। ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਕ ਇੰਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਮਿਲਦੀ ਰਹੀ, ਪਿਆਰ ਮਿਲਦਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਹ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਇਸ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਵਨ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਆਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਔਰ ਇਸ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਹਾਈਕਮਾਂਡ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਮਾਣਯੋਗ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਸ਼੍ਰੀ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਜੀ ਔਰ ਸਾਡੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਸਮੂਹ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਔਰ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਇੱਥੇ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੜੇ ਵਿਸਤਾਰਪੂਰਵਕ ਵਿਚਾਰ ਵਿਅਕਤ ਕੀਤੇ ਹੈ। ਸਾਡੇ XML ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਮੋਹਨ ਲਾਲ ਬੰਗਾ ਜੀ, ਡਾਕਟਰ ਅਰੋੜਾ ਜੀ ਔਰ ਸਾਡੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਬਾਬਾ ਬੋੜ ਜੀ ਬਾੜਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਅਤਿ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਕਮਲਜੀਤ ਜੀ ਔਰ ਸਾਡੇ ਹਲਕੇ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਛੋਟੇ ਵੀਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਹੈ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਰਜਿੰਦਰ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਡਾਕਟਰ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਔਰ ਗੁੱਗੀ ਜੀ,
डॉक्टर साहब डॉक्टर बख्शीश जी, साढ़े सौखी जी, साढ़े बहुत पुराने साथी सौखी बजों जी, साढ़े जिले के चेयरमैन महेंद्र सिंह मल जी, साढ़े हुशियारपुर के चेयरमैन, तो बहुत ही सत्कारयोग साढ़े मार्केट कमेटी के चेयरमैन साहब, साढ़े ब्लॉक प्रधान साहबान, कौंसलर साहबान, एक्स कौंसलर साहबान, तो मेरे बहुत ही प्यारे साथियों, अज मैं आप जी के आके बहुत अच्छा लगा और बहुत ही अपनापन महसूस होया। और मैं जिन्नी भी लीडरशिप के विचार सुने हैं, मैं उन्होंने विचार जान के बहुत अच्छा लगा और बहुत बढ़िया महसूस होया उन्होंने सोच तो और उन्होंने मिशन तो। मैं यह महसूस होया कि अज जी इस हल्के की धरती है जो इस हल्के का जो सा वर्कर साथी है जिते बैठा है वह अच महसूस कर रहा है कि जेकर साडा एम एल ए हों तो होर भी वधिया होना सी। और कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने किसी कारण करके असी नहीं जित सके, परंतु उस कमी को जो पूरा किया कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने, उन्होंने बहुत ही भरोसेयोग साथी उन्होंने बच्चे समान सतवीर सिंह जी ने जो इतने लगाया, उन्होंने मेरा ख्याल कि ऐसे एम एल ए की जी कमी है वह महसूस नहीं होने दी, विकास के खड़ोत नहीं आने दी। सो मैं उन्होंने बहुत बहुत उन्होंने जिथे उन्होंने मुबारकबाद दिना है, क्योंकि हल्के काम करना एक बहुत वड्डी जिम्मेवारी है, एक बहुत वड्डा चैलेंज है। और उस तो भी मुबारकबाद वाली गल है कि जिनी भी लीडरशिप अज इस मंच से इस पास बैठी है, ये सारा उन्होंने भी बहुत वड्डा उस कोऑपरेशन है, उन्होंने सहयोग है, उन्होंने हार्डवर्क है। और साड़ी लीडरशिप का भी मैं धन्यवाद करना जी साढ़े इतने बैठी है, जिते इकट्ठे हो के असी एक मंच से बैठे हैं, तो मैं पूरा यकीन है कि साढ़े इस हल्के आने वाले चोणों के कांग्रेस नहीं हार सकती। और साथियों ये जी लड़ाई है, आप शायद किसी के दिमाग में यह हो जी म्यूनसिपल कमेटी दी चोणा है, ये साथियों म्यूनसिपल कमेटी दी चोणा नहीं है, ये विधानसभा की लड़ाई है, ये विधानसभा की जी नींह है वो असी इन्हें चोणों के रखनी। सो मैं आप सबनों बेनती करता ये हाईकमांड का हुक्म भी है, कैप्टन अमरिंदर सिंह जी का हुक्म भी है, श्री सुनील जाखड़ जी का, साडे प्रधान साहब का हुक्म भी है कि असी ये जो चुनाव है ये साडे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है और बड़े डिसिपलिन के नाल आपां लड़ने, क्योंकि अज यह भी बहुत बड़ा घाटा रहा कि साडी कमेटी नहीं सी। और जदों तो कमेटियां भंग हुई उस तो बाद जिस तरह सतवीर जी ने दस्या कि 12 करोड़ रुपया उस तो बाद इत्थे लगा और कमेटी के काफ़ी कायाकल्प करन की कोशिश की है, परंतु जड़ा आने वाले हालात है, जड़ा आने वाला साल है, ये विकास का भरा है और विकास जड़ा ताबड़तोड़ विकास होंगे, परंतु उसके लिए थोड़ा सहयोग बहुत जरूरी है। आप सबनों पता है कि कमेटी दी चोणा मेरा ख्याल मार्च के फस्ट वीक या सैकेंड वीक दे विच होने जा रही है, तो आप सबनों यही ताकीद है कि मेरी ये बेनती है कि जेकर एक वार्ड के विचों तुसी आपस दे में सलाह करके सानू जड़ी मशक्कत ना करनी पवे, सानू घोल ना करना पवे, तुसी आपस दे विच आपसी सहयोग सदका तुहाडी लीडरशिप दा आपस दे विच बहुत सहयोग है, सतवीर जी बैठे है, तुसी जेकर सानू एक एक ना ही वार्ड चो दे दिओ ते मैं समझदा कि साडी सब तो पहली जित्ती है, क्योंकि जेकर मैनू ऑब्जर्वर लगाया है ते मेरी कोशिश है कि मैं किसे नू इतने तकलीफ ना दे के जावां। बहुत ही सत्कार शख्सियत डॉक्टर राजकुमार जी जब्बल साहब, MLA साहब और SC सैल पंजाब के प्रधान साहब, असी खुश नसीब हैं जनों एक बहुत ही जुझारू, बहुत ही मैं समझदा ग्रास रूट लैवल तो जिन्होंने मेहनत करके अपने आप न एक मुकाम से लिया के खड़ा किया, इन्हों सख्त मेहनत है
इन्होंने पंजाब दे विच एक एहो जी पोजीशन बनाई है जिहड़ी बहुत घट लोग जिथे पहुँच सकते हैं बहुत थोड़े समय दे विच बहुत ज़्यादा मेहनत करके जिथे मैं तुहानूं दसना चाहना है बहुत लंबी जदोजहद दे नाल तकरीबन 45 साल तो बाद जी सीट कांग्रेस की जी है गई हो लिया के इन्होंने दोबारा कांग्रेस की झोली पाई है। सो इन्हों का धन्यवाद है साढ़े चाहे ने साढ़े बहुत ही इस जगह अज की इस मीटिंग आए हुए लीडर साहबान सरदार मलकीत सिंह जी बाड़ोवाल साहब सरदार मोहन सिंह जी सबका एम एल ए साहब सरदार जिंदर सिंह जी ठेकेदार साहब हरप्रीत सिंह कैंत जी चाचा जी योगी जी डॉक्टर साहब और कमलजीत बंगा जी जेडे एस सी सर पंजाब के जनरल सैकटरी ने हुशियारपुर तो एस सी सर हुशियारपुर के चेयरमैन मान साहब नवाशहर के एस सी सर के चेयरमैन सोखी राम बजो जी और साढ़े कौंसल के मैंबर साहबान पत्रकार साहबान बहुत ही सीनियर लीडर साहबान वर्कर साथियों अज की जी मीटिंग है आप सारे समझते हैं कि म्यूनसिपल कमेटी बंगा की जी इलेक्शन होनी है उस संबंध में रखी गई है हाईकमांड वालों डॉक्टर साहब को साढ़े उत्ते ऑब्जर्वर ला के भेजा हुआ है। अच्छा सारे वर्कर्स दिया लीडर साहबान दिया गल्लां बातां ते विचार जानने लिए आए ने और मैं समझदा कि एक चंगी शुरुआत की है क्योंकि हले 3 दिन पहला ही लिस्ट जारी हुई सी हाईकमांड वालों मैं जिथे कैप्टन अमरिंदर सिंह जी हुणां दा साढ़े प्रधान श्री जाखड़ साहब का और कांग्रेस हाईकमांड का इस वालों धन्यवाद भी करदा है कि जिन्होंने डॉक्टर राजकुमार चब्बेवाल साहब न साढ़े इतने ला के सानू भी माण बख्शा है और मैं आस भी करदा है कि जिस तरह इन्होंने बहुत लंबी लड़ाइया लड़ के कामयाबियां प्राप्त कीतियां ये साढ़े वर्करां दा इहदे नाल मनोबल जिहड़ा है होर भी उच्चा होगा और जिहड़ियां कांग्रेस पार्टियां इलैक्शनां दे विच सानू अपनी सेध दे के मार्गदर्शन दे के कामयाबी वल जाण लई बहुत ही कारगर सिद्ध होणगे और ये नाल दा हलका है छेती तो छेती आपां इहनां नूं तक पहुँच भी कर सकते हैं मिल भी सकते हैं कोट पतूही तो इन्हों का हलका शुरू हो जाता है ठीला पिंड तो नाल दे लगते पिंड जिहड़े है बंगा हल्के दे नाल नाल लगते सारे पिंड जिहड़े है वो इन्हां दे हल्के दे नाल लगते हैं। सो मैं इन्हां दा धन्यवाद करदा है और तुहाडे सारे वर्कर साथियों का धन्यवाद करदा है। बंगा हल्के बारे बंगा म्यूनसिपल कमेटी बारे बहुत सारिया गल्लां बातां जिहड़ियां वो कीतियां गईयां और दस्या गया एम एल ए साहब नू कि किस तरीके नाल ये जिहड़ा बंगा हल्का कांग्रेस का पुराने समय दे विच बहुत ही वड्डा जिहड़ा थम मन्निया गया है बहुत लंबा समा म्यूनसिपल कमेटी के उत्ते कांग्रेस पार्टी का हमेशा ही कब्जा रहा और इत्थों एम एल ए भी बहुत बार कांग्रेस के ही बनते रहे पिछलियां इलैक्शनां दे विच पार्लीमेंट दे विच विधानसभा दे विच जो रिजल्ट है वो तुहाडे सामने है उहदे विच उस जदों दी पंजाब दी सरकार बनी है सानूं सेवा का मौका दिता गया है आपां सारिआं ने रल के इक टीम के तौर पर काम किया है और मैं समझदा कि इहदे विच सानूं बंगा हल्के विच चंगा काम करन लई एक चंगी जिहड़ी है वो लीड आपां नूं मिली है। मैं धन्यवाद करदा कैप्टन साहब का। सुखराम जी बैठो जरा।
बंगा हल्के दे विच सब तो पहला जिहड़ियां इलैक्शन सीगियां जिला परिषद ब्लॉक समिति ते पंचायतां दी होईयां उहदे च डॉक्टर साहब असीं 85% जिहड़ियां पंचायतां वा ते कांग्रेस पार्टी नूं लैके आए। इस तरह जिला परिषद दे विच और ब्लॉक समितियां दे विच असीं भारी बहुमत दे नाल साडे कैंडीडेटां नूं जिताया। ਉਹ ਬੰਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹਿਸਟਰੀ ਕਾਇਮ ਹੋਈ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜੇ ਲੋਕ ਸੰਮਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਕਾਰਡ ਆਏ ਹੈ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ 'ਚ ਆਏ ਹੈ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰੀਸ਼ਦ 'ਚ ਆਏ ਹੈ, ਪੰਚਾਇਤਾਂ 'ਚ ਆਏ ਹੈ। ਈਵਨ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣੀ ਸੀ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸੰਬੰਧ ਹੈ, ਮਨੀਸ਼ ਤਿਵਾੜੀ ਜੀ, ਤਕਰੀਬਨ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਣਿਆ 98 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਨ, ਤਦੇ ਹੀ ਸਾਡੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬੁਲਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਤਵੀਰ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਦੱਸਿਓ ਕਿ ਬੰਗੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬੜਾ ਡਰਾਇਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਬੰਗਾ ਹਲਕਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਤੋਂ ਹਾਰਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਹਾਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਦੀ, ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿੱਤ ਕੇ ਭੇਜਾਂਗੇ। ਉਹ ਸਾਡਾ ਮੁੱਖ ਮੁਕਾਬਲਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨਾਲ ਰਿਹਾ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਜਿੱਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ, ਸਾਰੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਰਹੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅਸ਼ੋਰਸ ਦੇਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕਮੇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਬੰਗਾ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਭਾਰੀ ਬਹੁਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ, ਜੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਲੱਗ 'ਚ ਵੀ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੋਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਅਲੱਗ 'ਚ ਵੀ ਮਿਲ ਕੇ ਵਿਚਾਰ ਜਾਣ ਸਕਦੇ ਹੈ। ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਜਿੱਤਣ ਵਾਲੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਜੋ ਵੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਹਾਈਕਮਾਂਡ ਦੇ ਆਦੇਸ਼ ਹੋਣਗੇ ਉਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਾਂ ਲੈਣੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਸਬ ਕਮੇਟੀਆਂ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਨੇ, ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਮੇਟੀਆਂ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਨੇ। ਜਿਸ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋਗੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਇਹ ਬੰਗਾ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕਮੇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਜਿੱਤ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਇਹ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦਾ ਔਰ ਆਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਵਰਕਰ ਸਾਥੀ ਹੈ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਲੀਡਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਬੰਗਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਤੌਰ ਕੌਂਸਲਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਈ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਬੰਗਿਆਂ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ 'ਚ ਵੱਡਾ ਹਿੱਸਾ ਪਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਣ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਵੇ। ਔਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਬੰਗਾ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਦੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਕਮੇਟੀ ਉਹ ਭੰਗ ਹੋਈ ਹੈ, BJP ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਤਕਰੀਬਨ 12 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ 45 ਦੇ ਕਰੀਬ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਏ ਹੈ ਔਰ ਕੁਛ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਹੈ 5-4 ਜਗ੍ਹਾ ਸਾਡੇ ਟੈਂਡਰ ਹੋਣੇ ਹਜੇ ਬਾਕੀ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਰਸਤਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੰਟਰਲੋਕ 'ਤੇ ਨਵੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਬਣਾਈਆਂ। ਹੁਣ ਵੀ ਅਸੀਂ 4 ਕਰੋੜ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸੀਵਰੇਜ ਦੇ ਔਰ ਵਾਟਰ ਸਪਲਾਈ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟੈਂਡਰ ਪਾਉਣੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾਟਰ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਪਲਾਂਟ ਹੈ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਉਹ ਛੋਟਾ ਹੈ ਔਰ ਬਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਐਡਵੋਕੇਟ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਰੋਕ ਲਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਆ ਰੀਟਰੀਟ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਹੀ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਿਓ, ਅਸੀਂ ਸੀਵਰੇਜ ਪਲਾਂਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਡਬਲ ਕਪੈਸਿਟੀ ਦਾ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਵਾਟਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਟ੍ਰੀਟਡ ਵਾਟਰ ਜਿਹੜਾ ਅੰਡਰਗਰਾਊਂਡ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿਆਂਗੇ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਰੋਨਾ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੰਡਾਂ ਦੀ ਘਾਟ ਆਈ ਹੈ, ਦਿੱਕਤ ਆਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੇਟ ਹੋਏ ਹੈ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੁਣਾਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੱਡੇ ਸਾਡੇ ਖੁਰਾਕ ਮਿਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਫੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਲਈ ਔਰ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਨੂੰ ਫੰਡ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਹੈ। ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਜੋ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਹਾਂਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਚੱਬਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਭੇਜਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾ ਲਓ, ਜੋ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਕੰਮ ਹੈ ਕਮੇਟੀ ਬਣਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਵੀ ਫੰਡ ਦੀ ਲੋੜ ਹੋਊਗੀ ਆਪਾਂ
हर हीले जिहड़ा है वो पंगियां नूं पूरे करके देवांगे। और नाल दी नाल ये जिहड़ी काम डिवेलपमेंट दे शहर दे विच हो रहे आ जां चले आ उहदे लई अर्थात असीं 10 तरीक नूं श्री मनीष तिवाड़ी जी मैंबर पार्लीमेंट साहब साडे मानजोग उहनां ने आउणा है, थोड़े कम्मां दे असीं उद्घाटन वी उहनां कोलों करवाउणे है और नवें कम्मां दे नींह पत्थर वी रखवाउणे है। ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ 10 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਟਾਈਮ ਜੇ ਹੋ ਸਕਿਆ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕੱਢ ਲਿਓ ਔਰ ਤਾਂ ਕਿ ਪੰਗਾ ਜਿਹੜੀ ਜਿੱਤ ਹੈ ਉਹਦਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਚੰਗਾ ਬੇਸ ਬਣਾ ਕੇ ਚੱਲੀਏ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਡਾਕਟਰ ਸਹਿਬਾਨ, ਡਾਕਟਰ ਅਰੋੜਾ ਸਾਹਿਬ, ਡਾਕਟਰ ਬਖਸ਼ੀਰ ਜੀ, ਡਾਕਟਰ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਜੀ, ਧੀਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆਏ ਆ, ਅਸ਼ਵਨੀ ਗੁੱਜਰ ਜੀ ਆਏ ਆ, ਸਾਡੇ ਮਾਰਕੀਟ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਦਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਪੂਨੀਆ, ਸਾਡੇ NRI ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ਼ੇਰਗਿੱਲ, NRI ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਜਿੰਦਾ ਸ਼ੇਰਗਿੱਲ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ, ਉਹਰੀ ਸਾਹਿਬ ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ, ਸਾਰੇ ਸਾਬਕਾ ਮਿਊਂਸਪਲ ਕਮੇਟੀਆਂ ਦੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਸਾਹਿਬਾਨ, ਬਾੜੋਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਮ ਮੈਂ ਲੈ ਤਾ ਪਹਿਲਾਂ ਆਲਰੇਡੀ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਸਕਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਗਲਤੀ ਸਮਝਾਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੁੱਦੇ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਜਾਣੂ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਲਈ ਸਤਿਕਾਰਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਗਲਤੀ ਮਾਫ਼ੀ ਚਾਹਾਂਗਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਨਾ ਵੀ ਲੈ ਸਕਿਆ। ਸਾਡੇ ਇਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਲੀਡਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਆਏ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ। ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ, ਸ਼ਹਿਰ ਨਿਵਾਸੀ ਭੈਣੋ ਭਰਾਓ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਬੰਗਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਮਿਊਂਸਪਲ ਕਮੇਟੀ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜ ਕੁਮਾਰ ਚੱਬੇਵਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਇੰਚਾਰਜ ਲਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਔਰ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜੀਆਂ ਕਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੀਮਤੀ ਸਮੇਂ 'ਚੋਂ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਇੱਥੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿੱਤੇ ਔਰ ਸਾਡਾ ਮਾਰਗਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ। ਭੈਣੋ ਭਰਾਓ, ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਾਜ ਹੈ। ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਨਯੋਗ ਸਾਡੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਰੱਕੀ ਔਰ ਵਿਕਾਸ ਅਤੇ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਦਾ ਦੌਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਬੰਗਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਰਦਾਰ ਸਤਵੀਰ ਸਿੰਘ ਪੱਲੀ ਚੱਕੀ ਦੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ 'ਚ 25-30 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ ਖਰਚ ਕੀਤਾ ਜਾ ਚੁੱਕਾ। ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਕੰਮ ਜੰਗੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਿਊਂਸਪਲ ਕਮੇਟੀ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਹਿਕਮਾ ਹੈ ਉਹ ਸਥਾਨਕ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਾ ਮਹਿਕਮਾ ਹੈ, ਲੋਕਲ ਬੋਡੀਜ਼ ਦਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਪੰਚਾਇਤਾਂ ਹਨ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਿਊਂਸਪਲ ਕਮੇਟੀਆਂ ਹਨ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਨੀ, ਅਤੇ ਇਸ ਲਈ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਇੱਕਜੁੱਟ ਅਤੇ ਇੱਕਮੁੱਠ ਹੋ ਕੇ ਚੋਣਾਂ ਲੜੀਏ ਔਰ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਨਾਂ ਉੱਚਾ ਕਰੀਏ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਆਪ ਗਵਾਏ ਸੇਵਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕਿ ਛੁਪਾਵੇ ਮਾਣ। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਮਿਹਰ ਕਰਦਾ, ਲੋਕ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੇ। ਇਹ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਰਾਜਨੀਤੀ ਦਾ ਕੰਮ ਸੇਵਾ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਹਰ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਗੱਡੀ ਹੋਵੇ, ਮੇਰੇ ਥੱਲੇ ਮੇਰੀ ਰੈੱਡ ਲਾਈਟ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ, ਲਾਲ ਬੱਤੀ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਅਫਸਰ ਵੀ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇਣ, ਮੈਨੂੰ ਲੋਕ ਵੀ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇਣ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਆਪ ਗਵਾ ਕੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਦਾਣਾ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਬੀਜਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਜੂਦ ਹੈ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਸਿੱਟਾ ਨਿਕਲਦਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਲਈ ਆਪਣਾ ਵਜੂਦ ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇਹ ਮਾਣ ਸਤਿਕਾਰ ਮਿਲਦੇ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀਆਂ MC ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਹੋ ਰਹੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮਹਿਮਾਨ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜ ਕੁਮਾਰ ਜੀ,
एमएलए हलका चब्बेवाल, चेयरमैन एससी सेल पंजाब और ऑब्जर्वर स्टेट कमेटी पंजाब, उन्हां दे नाल हलके की पूरी टीम, इस हलके तो इंचार्ज और जिला योजना द चेयरमैन सतवीर सिंह जी, सरदार मोहन सिंह जी, साडे बाबा बूढ़ मलकीत सिंह बाड़ोवाल जी, डॉक्टर बख्शीत जी, डॉक्टर साहब साडे कमलजीत जी, जिला परिषद मैंबर साडे सोखी राम बज्जो चेयरमैन, साडे बहुत ही सत्कारयोग नौजवान बुजुर्ग आगू डॉक्टर गोगी जी और मौजूदा एमसी साबका एमसी साहबान, साडे बहुत ही सत्कारयोग डॉक्टर राजकुमार जी दे नाल आए हुए महेंद्रपाल मल जी चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट हुशियारपुर और सारे सत्कारयोग साथी, फतेह बुलाओ वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। मीटिंग का एजेंडा थोनों स्टेट सैकटरी साहब कई जी ने दसिया कि अज का जोड़ा एजेंडा है असी इलैक्शन के संबंध के गलबात करनी है और मैं थोड़ा ये दसना चाहना कि बंगा जेडे ये 15 एमसी वार्ड आ जिदे 4 वार्ड साढ़े जनरल ने, 3 वार्ड जिहड़े साढ़े एससी मैन लई ने, 2 वार्ड साढ़े जिहड़े आ एससी लेडीज लई ने, 1 वार्ड साढ़ा बैकवर्ड क्लास लई आ और जिहड़े 5 वार्ड साढ़े जनरल वूमेन लई आ। ये मैं थोनू तां दस्सिया क्योंकि अज की मीटिंग का संबंध जिहड़ा है ये एमसी कौंसल दीआं वोटां दे प्रति है जिन्हां विच तुहानूं ऑब्जर्वर लगाया गया है, तो जो भी वक् वक् बुलारियां ने एक ही तकीद की है कि बिना किसी पार्टीबाजी तो उपर उठ के असी जिहड़े भी कैंडीडेट नूं तुसीं नामजद करते हो उन्हां दी ही असी हिमायत करनी है। तो मैनू आस है कि आप जी की रहनुमाई दे विच असी आने वाले समय दे विच साडा पंगा दे विच कांग्रेस की ही जो जित होगी, तो जो भी कांग्रेस के मुद्दे है डिवेलपमेंट के मुद्दे है उन्होंने असी पूरी ग्राउंड लैवल पर पहुँचाने की कोशिश करांगे। इन शब्दों के नाल मैं सब जी का सब आए जी धन्यवाद करता हूँ। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी। डांस कमेटी इन्हां दे नाल बैठी सारी समुची साडी मंच दी टीम और साढ़े हलका इंचार्ज सरदार सतवीर सिंह पल्ली चिक्की जी और मेरे और ब्लॉक के प्रधान डॉक्टर शादी लाल भी आ गए, तो इरमन रत्तू जी ब्लॉक बंगे के प्रधान और समुची मेरी जिहड़ी बंगे की म्यूनसिपल कमेटी की टीम, मैं तुहाडा सारिआं दा पहलां इत्थे अज पहुँचण ते बहुत बहुत धन्यवाद करदा। और चब्बेवाल साहब तुसीं अज पहली बार साढ़े इस फंक्शन 'च रख लो जां मीटिंग 'च रख लो, बहुत थोड़े जिहे तुहाडे मैसेज ते असीं बहुता कट नहीं कर सके पर जदों हुण दूजा कट होगा उदों आपां कट भी करांगे। हुण सब तो पहलां तुहानूं सारिआं नूं नवें साल दीआं मुबारकां साढ़े समुचे एससी सैल वल्लों और डॉक्टर साहब तुहानूं भी सारी टीम नूं परमात्मा सब लई बहुत वधिया साल लियावे और सारिआं नालों वधिया तरक्की सारिआं नूं आपां नूं बख्श जी। पेशकश चब्बेवाल साहब और तुहानूं इत्थे जी आया आखदे हां और मैं उत्थे बहुत ही धन्नवादी ते ऋणी सतबीर सिंह पल्ली चिक्की जी रहा हां कि जिन्हां ने कांग्रेस पार्टी लई बहुत ही वड्डा काम कीता है और सारी लीडरशिप नूं नाल लैके जिथे ये चलते हैं। सो तुसीं शहर के अंदर देखिया कि विकास दीआं नेरियां लैनियां और बीजेपी अकाली वालिआं ने जिहड़ा साडे शहर का बेड़ा गर्क कीता है, 1 करोड़ रुपया जिहड़ा सीगा चब्बेवाल साहब और इन्हां ने स्टेडियम जिहड़ा बनाया और साढ़े शहर का 1 करोड़ रुपया जिहड़ा इन्हां ने खराब किया है। सो असी जिहड़ी भी गली बनी और जिहड़ी भी सड़क बनी असी सोशल मीडिया से पा के बोल के
अपने शहर वासियों नूं यह दसिया कि कांग्रेस पार्टी के जे अच बड़िया सड़क बनिया और गलिया नालिया बनिया और जोड़ा काम रहा वह भी जो छेती बन जाना हो जाना। सो मैं कांग्रेस पार्टी के वर्करों को बेनती करूँगा कि धड़ेबंदी तो उपर उठ के कांग्रेस पार्टी लिए काम करना आपां वर्कर के तौर पर काम करना। मैं सारे का फिर दोबारा वर्कर साहबाना का बहुत धन्यवादी हाँ और मैं ऋणी हाँ जिते टाइम कट के आए हैं। सो मैं चब्बेवाल साहब न फिर दोबारा जी आया आखदा हाँ वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। मेरे छोटे वीर सुखबीर सिंह जी और बाकी सबका एम एल ए मोहन लाल जी सारे शहर के डॉक्टर साहबान आए हैं और सारे पार्टी की रीढ़ की हड्डी वर्कर साहबान बड़ी अज खुशी है कि सानू डॉक्टर राज कुमार जी एज ए ऑबजरवर बंगेले नियुक्त किए गए हैं। बड़े सूझवान है और मैं उम्मीद करना कि इन्होंने रहनमाई थले बंगे प्रिंसिपल कमेटी दिया चोणा कांग्रेस पार्टी जीतेगी। बजाय कि आप जिस तरह दसाया गया एक मुठ हो के ग्रुप वाइज तो उपर उठ के आप सारे ये इलेक्शन जीतीए। कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद। 118 म्यूनसिपल कारपोरेशन म्यूनसिपल कमेटी ते नगर पंचायतों के जो चुनाव होने जा रहे और उन्होंने चुनावों नूं मद्देनज़र रखते हुए मानयोग मुख्यमंत्री पंजाब कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ते साडे पंजाब प्रदेश कांग्रेस के प्रधान श्री सुनील जाखड़ जी ने जिथे साडे स्टेट इलैक्शन कमेटी का गठन किया उत्थे ही वक्ख वक्ख जिथे भी चुनाव होने जा रहा है उत्थे ऑब्जरवर्स नियुक्त किए हैं और उस प्रोसैस के तहत उस प्रोसीजर के तहत दास नूं बंगा हल्के का ऑबजरवर साडे हाईकमांड ने नियुक्त किया। सब तो पहला तो मैं उन्होंने धन्यवाद करता और अज बंगा हल्के साडे बहुत ही सत्कारयोग मेरे वीर सतवीर सिंह जी पल्ली चिक्की साडे डिस्ट्रिक्ट प्लैनिंग बोर्ड के चेयरमैन साहब उन्हां दी रहनमाई दे हेठ समूह वर्कर साहबान की समूह लीडरशिप की मीटिंग हुई और जिस मीटिंग दे विच उन्हां दे विचार उन्हां दे नाल विचार वटांदरा किया गया उन्हां दे विचारां बारे उन्होंने सानू अपने विचारां तों जाणू करवाया और बहुत तफसील दे नाल जो भी साडी इलैक्शन प्रोसैस है जो पंजाब प्रदेश कांग्रेस वालों जो निश्चित की गई है उसके बारे एप्लीकेशन बारे और एप्लीकेशन फी बारे सारे नूं दस्या गया और मैं पूरी आस है कि जिस हिसाब के नाल जिस तरीके दे नाल जिस डिसिपलिन के तहत ये मीटिंग हुई है साडे हलका बंगिया दे विच ते मैं पूरी उम्मीद है कि कांग्रेस बहुत वड्डी गिणती दे विच जिहड़ी इत्थों बंगा हल्के तों जित दर्ज है। भ्रिष्टाचार तो और जिस तरह साडी कमेटी का गठन होंगे उसके लिए जी असं एक जांच कमेटी बिठावे और जेड़ा भी दोषी पाया गया सख्त तो सख्त सजा दी। आशुतोष जी का बयान आया कि पंजाब अंदर जी खेती कानून लागू कर दिए कैप्टन साहब ने उन्होंने इनकार भी कर दिया कि राजी स्टंट है या देखो जो आशुतोष जी का जो भारत भूषण आशु जी साडे जिहड़े मिनिस्टर साहब ने उन्होंने बयान जिहड़ा है बहुत ही तोड़ मरोड़ के एक अखबार वालों पेश किया गया और उस तो बाद दूसरी अखबारों वालों उन्होंने गलत तरीके पेश किया गया जबकि जेकर किसानी की पंजाब की किसानी की देश के किसानी की गल करिए तो कैप्टन अमरिंदर सिंह मानयोग मुख्यमंत्री पंजाब एक अजिहे मुख्यमंत्री है जिन्हां ने सब तो पहला जेकर ऑर्डिनेंस के खिलाफ आवाज़ बुलंद की तो सब तो पहला पंजाब दे विच आवाज़ बुलंद हुई। ईवन किसान जथेबंदियों तो भी जेकर असीं किसान जथेबंदियों की भी गल करिए उन्हां तो पहला मानयोग सुनील जाखड़ जी साडे पंजाब प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रधान तो कैप्टन अमरिंदर सिंह जी साडी समूह कांग्रेस कमेटी वालों ये जदों आवाज़ बुलंद हुई ऑर्डिनेंस तो बाद एक स्पैशल सैशन बुलाया गया उसनू रद्द करन दे लई एक जिहड़ा रेजोल्यूशन पाया गया प्रस्ताव भेजा गया उसके बावजूद भी जो काले कानून जो ऑर्डिनेंस ने काले कानूनों का रूप जो धारण कर लिया तो उस तो बाद भी जेकर स्पैशल सैशन बुलाया तो कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने स्पैशल सैशन बुलाया और उसके तहत जिहड़े काले कानून तिने काले कानून रद्द किए गए और जिहड़े जिहड़े जो नवे कानून जिहड़े आ साडे वल्लों जिहड़े कि साडे पंजाब दे जिहड़े कि स्टेट दे जिहड़े कि
फैडरल ढांचे के आते साडे अधिकारक क्षेत्र के आते हैं साडे संविधान के तहत आते उन्होंने पास किया गया सवाल बहुत वाजिब है और बड़ी बदकिस्मती रही कि कोविड करके जी जिते देश के आर्थिक हालात खराब हुए उत्थे पंजाब के भी खराब हुए बट इट्स वेरी मच ऑन द कार्ड्स कि असी बहुत जल्दी जिहड़े साडे गरीब परिवार ने उन्हां दा 25-25 हज़ार रुपए का कर्जा जिहड़ा है वह भी माफ करन जा रहे बहुत जल्दी माफ करन जा रहे हैं और इन्ने ही नहीं जिहड़े इस तो पहला भी साडे जिंदियां भी SC कारपोरेशन जे BC कारपोरेशन दे 50-50 हज़ार तक के कर्जे है वह भी साडी सरकार वल्लों माफ़ किए जा चुके हैं और इन्ने ही नहीं जेकर पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप की गल करिए साडी सरकार वल्लों जिथे केंद्र सरकार वल्लों बिल्कुल सहयोग नहीं दिता गया साडी सरकार वल्लों डॉक्टर BR अंबेडकर पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप जिहड़ा वो साडे सरकार वल्लों प्योरली अपने तौर पर लॉन्च किया गया जिस दे तहत लगभग 800 करोड़ का जिहड़ा पंजाब ते वित्ती बोझ पएगा परंतु कैप्टन अमरिंदर सिंह दलितों के हितैषी ने दलित हितैषी ने और हमेशा दलितों ते गरीबों की किसानों की नौजवानों की और पूरे पंजाब ते पंजाबीयत की जेकर गल की है तो वो मानयोग कैप्टन अमरिंदर सिंह ने हमेशा की। सर इंज नहीं लगता कि पंजाब मुड़ के अतवाद के दौर वल जा रहा? देखो जो जेकर केंद्र सरकार की गल करिए भाजपा की लीडरशिप की गल करिए वल्लों बक बक जो साडा किसान अंदोलन जिहड़ा कि इतिहासक अंदोलन है जो दिल्ली दियां बरूहां ते साडे किसान अंदोलन कर रहे हैं इन्नी हड चीरमी ठंड के बिच बारिश के बिच जो अंदोलन कर रहे तो एक इन्हां वल्लों एक हथकंडे उस अंदोलन फेल करन दे लई हथकंडे अपनाए जा रहे हैं कभी उन्होंने उग्रवादी दस्या जा रहा कभी उन्होंने खालिस्तानी दस्या जा रहा और अलग अलग जिहड़े हथकंडे अपनाए जा रहे सिर्फ तो सिर्फ एक किसान अंदोलन फेल करन दी चाल है और पंजाब पहला भी शांति प्रिय रहा है और शांति नाल प्रेम करन दे नाल सूबा करन वाला सूबा रहा और कैप्टन अमरिंदर सिंह की रहनुमाई दे विच ये जिहड़ा सूबा हमेशा इस तरह एक शांतिपूर्वक सूबा जिहड़ा सरहदी सूबा इस तरह बनिया रहेगा। सर जिस तरीके BJP वाले का विरोध चल रहा पूरे हिंदुस्तान दे विच कांग्रेस का एक MLA बंगियां तो रह चुका उन्हों का डैडी भी BJP के MLA और मंत्री भी रह चुके कि उन्होंने हले तक कोई इस्तीफा नहीं दिता? देखो इस बारे तो मैं कोई मेरी नॉलेज नहीं है मैं इस बारे इस करके तफसील दे नाल आप जी नूं नहीं दस सकदा। कदे वेखदे सी सिर्फ इंटरनेट ते जां फिर विदेशां विच हुण इत्थे भी तुसी सजा सकदे हो अपने घरां दुकानां ते दफ्तरां नूं जी हां 3D वॉलपेपर दे नाल मन पौंदे डिजाइन करवाउण लई मिलो BI ग्राफिक सलूशन बड़ा पिंड नेड़े यूनियन बैंक इत्थे 3D वॉलपेपर फ्लैक्स प्रिंटिंग कलर पोस्टर विजिटिंग कार्ड मैरिज कार्ड इनविटेशन कार्ड बिल बुक रसीद बुक अते हर तरह का प्रिंटिंग का कम तसली बख्श किया जाता है टूरनामेंट मेले ते हर तरह के समागम दीआं फ्लैक्सां अते पोस्टर वख वख थावां ते लगाउण लई कारीगरां का खास प्रबंध है सेवा का मौका दिओ BI ग्राफिक सल्यूशन बड़ा पिंड नेड़े यूनियन बैंक संपर्क नंबर 0826-266-062 98550-9934।